चुम्मा चुम्मा दे दो चुम्मा। चलो स्टार्ट करते हैं। मैं रेडी कर रहा हूँ ना, नवाब रेडी कर। हेलो हेलो हेलो। হ্যাঁ রেডি করেছি রে। Warm up. আইএনএস আইএনএস বিক্রম हाँ आईएनएस फायर मैं इंडियन में ये बोल सकते हैं शिवा ना आईएनएस इंडियन नेवी शील्ड आईएनएस माने आईएनएस शिवा। Let's go. नाम सब बोल सकते हैं जी अरे रोजक रोजक चल रोजक चल फॉलो तो कर दो। एक नंबर फॉलो करना तो कर। अरे अटैचमेंट था कि हां अटैचमेंट है हाँ हाँ। अरे भाई 2 नंबर क्या नाम रखा तूने? ये क्या नाम था 2 नंबर का माता चुन। चलो नाम पेश हो सकता है। अगर वो আমাকে কি বলতে তুই গালি मत दे। अब ऐसा गान का बहुत फर्क है भाई लोग सुनते ज्यादा है देखते कम है, इससे थोड़ा फर्क पड़ना चाहिए। Not a problem. भाई तू रिकॉर्ड कर रहा है क्या? Okay. अरे ये 1 नंबर क्या बोल रहा है? ठीक है हाँ। कौन रिकॉर्ड कर रहा है भाई? 1 नंबर तू रिकॉर्ड कर रहा है। Okay. अरे भाई एक बार माइक खोल के बोल। ये नवा एनिमी तो ना बॉट গুলো মারো। তো অত হুম কিজার পরেও তো কেউ এলো না। আবে এসছে বে নবাব। ওটা অটো কন্ট্রোল আছে। আরে বাবা तो एक তো সময় আর পিছনে পড়ে গেছে রে বাবা। भाई भाई Excellent work. हाँ अरे भाई रुक जा रुक जा। एक नंबर किधर तो अच्छे हाथ अरे भाई हाय तुम हमारा Excellent work. साले ठीक चल Okay. Excellent work. আর কেউ আছে নাকি? আরে বর্তমান সিজন নবাব সব লেগ গেছে মানে একটা গুলি আমার হাই পিং বলি তো মারতে বলে বল একটা গুলি লেগে গেছে 15 জায়গায় পুরো মার্কা। আমার হাই পিং মানে একটা গুলি লেগে গেছে মানে আমার কিল হয়ে গেছে। तो और तो है यहाँ पे কিল করবি কিন্তু এখানে লুটই নেই এখানে কিছু লুট अबे सब लुटेड माता लिखो अलग छेड़ दे। আর তো কেউ নাই। ওরা দুজনাই ছিল বে দুজনাই ওদের মনে হয় একটু চর্বি জমেছিল বুঝলি। যে হুমকি দিচ্ছে আমরা যাবো ওরা এসে খেলে গেল। Watch out. I got supplies. ওই রকম হুমকি দিলে অনেকজন আসে বল। এটা মাউন্ট হ্যাঁ Excellent work. আবার ওই রকম হুমকি দিলে অনেকজন আসে কিন্তু। এটা মাউন্টেন ডিউ লিখে লিখা লিখা
Marked a location. মাউন্ট Marked a location. Marked a location. निकलो Search for vehicles. আমাকে কিছু একটা 5টা দে আমাকে। अबे गाड़ी नहीं है इधर আরে এক্সটার্নাল ম্যাট লাগবে? ना বেশ হাত থেকে দিলাম। गाड़ी I need consumables. Get in the car. Get in the car. अबे गाड़ी लिया इसमें तो 2-3 कार है। जीरो Get in से the तो car. क्या डाल दो Get in the car. জিও একটা মানে বাজে না তো আর। Okay. Watch out. Watch out. गाड़ी ले गाड़ी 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 पे ही और नाम पे किधर ये सामने बंदा है, सामने बंदा है। Watch सामने out. वाली अरे सामने क्लियर है तो पहले हो जाएगा पुलिस राइट में जी दिला भी ना गया। अबे रियल क्लियर है आ गया। दादा हमें रियल प्लेयर देखी Watch out. तेरा पूरा फिनिश कर दिलो। Watch out. एनिमी है इसमें वॉच आउट कर दो चार दी যা কারেন্টটা গেল তো ল্যাগটা হবে তোর মোবাইল হট হবে ল্যাগ হবে Marked a vehicle. কি গরম রে। গরম করে দে তাহলে তো কারেন্টটা গেল चल चल भाई रश करते हैं। अरे भाई बोल बात तो नवाब কেনা Watch out. Get the airdrop supplies. हाथ আগুন জ্বলছে না তো हाँ बोलते हैं। আমি দেখছি আরে ভাই এমনি वो बंदा बंदा Marked a location. আরে ভাই চলো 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 উধর চলো ওই গাড়ি কিচ্ছে গেলে ভাই গাড়ি তো সেফটি করে দিতে ফলো করে দেবো বাদ भाग गया चल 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 ब्रो चल। Watch out. वो जल्दी गाड़ी के पीछे चल जल्दी जल्दी चल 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 ब्रो चल। ভাই সাহেব নবাব দারুণ হলো কিন্তু আবে একটা পেটি কই আর একটা পেটি কই আর গাছে একজন ছিল पीछे गिर गया ये। Help.
এই গেছে আমি বাবার M24 আছে কি হয়ে গেছে আমার चल भाई चल चल अरे पीछे ले उसको ले 3 नंबर को लेना वो स्कूल के साइड उधर पे चल भाई Excellent वहाँ पे work. हाँ गिली सूट वाला है वो गिली सूट में बढ़िया ठीक है भाई ये किल चल अब स्कूल की तरफ एक गिली वाला था शायद ये जिंदा बच गया हाँ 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 बाकी मार ये 5 के आमद देना करो चल भाई मैं पेट्रोल भर देता हूँ चलो भाई तो कंटेंट बना दे चलो बताओ गाड़ी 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 है ऊपर से ये हाँ, वाला गाड़ी है वो देखो देखो चलो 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 पहले जीले वाले के पास थोड़ी अरे गिली वाला बच गया तो शायद छोड़ दो सोले अंदर मरा हुआ है इसके ऊपर वाले को देखो ये आगे है गिली वाला स्कूल के अंदर अब चल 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 अबे यार लून ने तो था भाई भाई तेज ले लिया किसी को एटेक्स चाहिए ब्रो किसी को एटेक्स चाहिए अबे एमो से फायदा एमो दो फायदा Get in the car. Get in the car. अबे पोचू लैग हो गई चल भाई चल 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 अरे पर स्कूल से पर नवाज चल ए 2 नंबर से हट जा अबे हमें कितनी आती ये देख साइड चल रहा है चल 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 तेरा मारा किधर ना अरे वो गीली वाला कहाँ गया मर गया क्या एक गिलीटा मुड़ गया सुन के ना ना रिवर्स ना ड्रेस चली ला वही यार ड्रेस अरे 2 नंबर भाई ड्रेस ले ले अभी एक ड्रेस हो गया अल्लाह ये मैं धूपी चलो इंग्लिश से क्या भाग भाई ट्रायो Hold it. Don't fire. ट्रायो और वो गाड़ी बगी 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 मारो मत फिनिश मत करो अच्छा इधर पे अरे उसको बुला लो उसको बोलो अपने टीममेट को बुला लो उसको मारना मत अरे भाई अपने टीममेट को बुला भाई हेलो हेलो ऑल पे कोई है अरे टीममेट को बुला ले भाई आगे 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 हो रहे और भाई इसलिए बोल रहा था मैं अरे भाई एक भी गोली नहीं मिली अरे अरे एक भी किल नहीं मिला ब्रो डबल लैग है जरूर ना भाई पीछे गाड़ी है चेंज कर Watch out. अरे एक नंबर चेंज कर ले ब्रो गाड़ी के टायर में अरे गाड़ी आ गई अरे वो देखो वो देखो गाड़ी है हां हां चेंज Change कर bro, पहले। यहीं पे रुकेंगे Marked a location. इजी निकालना ठीक है इजी निकाल सकूंगा या तो यहीं पे रुको अरे गलत कर दिया ब्रो दूसरी साइड चलते ना पकड़ लेते अरे भाई ये लोग भी चक्कर लगा के चले गए शायद
अरे इधर इधर सोलो था बे। दबाई गई। क्या मरा बेचारा, क्या मरा।